सो हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो। मैं आपके लिए कंसिस्टेंट का S61 मदरबोर्ड जो कि कंप्यूटर बिल्ड करने जा रहा हूं। पहले मैं इसको अनबॉक्सिंग करके आपको दिखाया हूं। ये वीडियो में मैं आपको कंप्यूटर कैसे बिल्ड करते हैं और कैसे असेंबल करते हैं मैं आपको दिखाने वाला हूं। आप वीडियो के अंत तक बने रहें और एक कंप्यूटर कैसे बनता है मैं आपको बारीकी से सब कुछ बताने वाला हूँ। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेट्स स्टार्ट। इसमें आप देख सकते हैं इसका प्रोसेसर है i3 सेकेंड जनरेशन जो कि S61 मदरबोर्ड पे मैं लगाने वाला हूं। ये इंटेल का i3 सेकेंड जनरेशन है जो कि आप बारीकी से देख सकते हैं। ये मदरबोर्ड पे कहाँ लगेगा और कैसे लगाते हैं मैं आपको सब कुछ डिटेल्स बताने वाला हूं। आप वीडियो के अंत तक बने रहें। आप इसमें देख सकते हैं CPU के साथ एक एरो मार्क है जो कि हम इसको देख सकते हैं। ये मदरबोर्ड के अंदर वैसे ही सिंबल के साथ लगा देंगे जो कि यहाँ अटैच हो जाएगा। फिर आप इसमें देख सकते हैं ये है CPU फैन जो कि मैं इसको CPU के ऊपर लगाऊंगा। CPU के ऊपर एक थर्मल पेस्ट दिया जाता है जो कि मैं इसको बारीकी से अच्छे से लगाऊंगा कि CPU ज़्यादा हीट ना हो सके और अच्छे से ठंडे रहे। इसलिए मैं CPU के ऊपर फैन लगा देता हूँ। CPU के ऊपर CPU फैन लगाने के बाद हम देखेंगे आरवेक्स का 4GB रैम जो कि DDR4 है। हम यहाँ कहाँ लगाते हैं मैं आपको बारीकी से दिखाऊंगा। देखिए मदरबोर्ड के ऊपर यहाँ रैम लगेगा जो कि मैं इसको लगाया हूँ। फिर आप इसमें देख सकते हैं ये है 500GB का हार्ड डिस्क जो कि डाइची कंपनी का है। यहाँ मैं इसको मदरबोर्ड पे लगाऊंगा। मदरबोर्ड पे एक केबल लगता है जो कि ये SATA केबल है। ये मदरबोर्ड पे लगाकर हार्ड डिस्क पे कनेक्ट करेंगे। फिर आप इसमें देख सकते हैं ये SMP है जो कि स्विच मोड पावर सप्लाई है। ये मदरबोर्ड पे कहाँ कनेक्ट होता है मैं आपको बारीकी से सब कुछ बता दूंगा। ये है RGB कनेक्टर और ये हार्ड डिस्क कनेक्टर है। ये CPU फैन है और ये पावर सप्लाई कनेक्टर है। चलिए मैं इसको बारीकी से अच्छे तरीके से कैबिनेट के अंदर लगा देता हूँ।
इसमें आप देख सकते हैं ऑडियो है, USB है और फ्रंट पैनल रीसेट, पावर LED और हार्ड डिस्क LED है, जो कि मैं इसको मदरबोर्ड पे लगा देता हूँ। फाइनली आप इसमें देख सकते हैं S61 मदरबोर्ड पे i3 सेकंड जनरेशन लगाकर हमने एक कंप्यूटर बिल्ड करा है, जो कि आप फुल वीडियो में देख सकते हैं। उसके साथ देख सकते हैं ये है RGB लाइट का कैबिनेट, जो कि मैं इसको बिल्ड करके इसमें लगाया हूँ। चलिए मैं दिखा देता हूँ कंप्यूटर ओपन करके, और ओपन हुआ और नहीं वो आप बारीकी से सब कुछ देख सकते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक, शेयर, सब्सक्राइब एंड कमेंट्स कर देना, ताकि मैं आपके लिए ऐसे नया नया वीडियो लाता रहूँगा।